बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज 26 जाए कमिबनी रातिर थंडा पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान रातिर थंडा दिन में ताऊ 26 तारीख जाए कमिबनी जार आग को एलिनो आनिब प्रचंड ताती एपटे उत्तर प्रदेश पंजाब हरियाणा को पाणीपाग विभाग सतर्कता तेज जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनु जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज राति शीत संपूर्ण विदाय नहीं ना आसंता 26 तारीख पर्यंत रात्रिकालीन शीत कमिबार संभावना देखा एपटे किंतु दिन में ताऊ देखला खरा दिन तापमात्रा क्रमशः बढ़िबार लगी एबेठारु छुईला 34 डिग्री सेल्सियस खरा आहरी बढ़ आसंता 15 रु 16 तारीख बेलू झारसुगुड़ा दिन तापमात्रा 36 किंबा 37 डिग्री और भुवनेश्वर में 35 डिग्री सेल्सियस पहुंची पारे एभली आकलन करिसेंती पाणीपाग विशेषज्ञ राज्यर अनेक स्थान में राति शीत अनुभूत होउची जी उदयगिरी सिमिलीगुड़ा फुलबाणी में सर्वनिम्न तापमात्रा 10 डिग्री सेल्सियस तले रही उपकूल अंचल में रातिर तापमात्रा 14 रु 15 डिग्री पाखापाखि रही पाणीपाग विभाग विस्तारित पूर्वानुमान चित्र अनुसार 26 पर्यंत ओडिशा रे रातिर तापमात्रा कमिबार नहीं राति तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 रु 4 डिग्री कम रही पारे केतक जगार यह स्वाभाविक तुलन में 6 डिग्री कम रही पारे अन्यपटे दिन स्थिति ओलटा दिन तापमात्रा उपरमा है परालाखेमुंडे गतकाली दिन सर्वोच्च तापमात्रा 34 डिग्री झारसुगुड़ा 33.8 भुवनेश्वर 33.7 ढेंकानाल 33 डिग्री छुईला झारसुगुड़ा स्वाभाविक तुलन में दिन तापमात्रा 3.1 डिग्री भुवनेश्वर प्राय 2 डिग्री अधिक रही पाणीपाग विशेषज्ञों आकलन है बर्तमान राति थंडा रहा सहित दिन में गरम बढ़ आगक एक पश्चिमा झड़ संभावना थी आसंता 15 रु 16 तारीख में अस्वाभाविक हार में दिन तापमात्रा बढ़ीपे बर्तमान तुलन में 2 रु 3 डिग्री वृद्धि पाइपे दिन तापमात्रा चलित शीत ऋतु पूर्वर सबू रेकर्ड भांगी सारी गत दशंधि भितर एत लंबा शीत अवधि केवे अनुभूत हो नाला डिसेम्बर जानुरी शीत लहरी बारंबार रेकर्ड भांगी बेले फेब्रुआरी शेष सप्ताह पर्यंत राज्य में शीत प्रकोप अनुभूत होगा जाऊँगी अन्यपटे विशेषज्ञों कहवा अनुसार शीत अवधि जमी लंबा रही एथर ग्रीष्म भी बेस नाकेदम कर आग को खरा प्रकोप भीषण हो अमेरिकार कोलंबिया विश्वविद्यालय दीर्घ अवधि आकलन अनुसार एथर एल लिनो प्रभाव में भारत और दक्षिण एशिया ग्रीष्म प्रभाव अवधि लंबी पारे आगामी मार्च एप्रिल और मे मासरे अस्वाभाविक गरम अनुभूत हो पारे अनुमान करा समय ओडिशा समेत पूर्व उपकूल राज्य में भीषण गरम रही पारे ओडिशार उपकूल अंचल में गरम अस्वाभाविक स्थिति आनीपे यह रिपोर्ट अनुसार बर्तमान लाल लिना दुर्बल अवस्था को आसला आग को जून बेलू एल लिनो स्थिति आसूची एल लिनो स्थिति में साधारणतः तापमात्रा बढ़ी थाए तेणु चलित वर्ष ग्रीष्म प्रकोप प्रचंड और अवधि लंबा हो पारे जमापड़ी एपटे उत्तर भारत में थंडा शेष होगा जाऊँगी भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी तापमात्रा वृद्धि पाइबार अनुमान कर समय दिल्ली राजस्थान उत्तर प्रदेश हरियाणा और पंजाब वज्रपात सतर्कता जारी कर फेब्रुआरी 13 रु 19 तारीख मध्य अनेक राज्य में पाग खराब होवार आशंका